तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे अस्टाकाइंड सिरप के बारे में। ये एक मैनकाइंड कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, जिसका साल्ट नेम डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनामिन मैलिएट एंड फेनाइलनेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड ये साल्ट रहता है। बात करें इसके यूज़ के बारे में, इस सिरप का यूज़ सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ में यूज़ किया जाता है। इसका जो डोज रहता है सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। बच्चों में 5 ml दिया जाता है। अगर बड़ों में एडल्ट्स में का डोज हो 10 ml 2 से 3 टाइम ले सकते हैं। थैंक यू।